मैं क्या हेलो जी। आज का प्लान ये है कि भैया को ना कोई काम है, देव भैया के साथ एक छोटी सी राइड करने वाला हूँ। और मैं सोचे यार कि व्लॉग भी बनाया जाए, क्योंकि आजकल लोग बहुत ज़्यादा लेट आ रहे हैं, 3-3 4-4 दिन बाद व्लॉग आ रहे हैं। तो मैं नहीं चाहता कि इतना गैप हो, ज़्यादा से ज़्यादा 2 दिन का गैप होता है ना तो भी नॉर्मल रहता है। और अब से मैं सोच रहा हूँ डेली डालना शुरू कर दूँ रूटीन, जैसे 2 दिन छोड़ के। और कैसी लग रही है वीडियोस बताओ यार, और सब्सक्राइब कर देना चैनल को याद से। जो नया आया है अपना भाई, लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब भी कर देना। बाकी हेलो फ्रेंड्स, सत श्री अकाल, स्वागत है आपका टीए व्लॉगिंग में। तो कैसे आप सब होप करता हूँ सब बढ़िया होंगे। और अब गर्मियाँ भी आ गई हैं, सही बताऊँ तो बहुत ज़्यादा गर्मी है। कल मैंने जो अपने पिछली वीडियो देखी होगी ना, उसमें राइडिंग जैकेट पहनी थी तो इतनी गर्मी लग रही थी ना, बहुत ही गर्मी लग रही थी। बाकी एक तो अच्छी बात है कि मैंने अपना कैमरा चार्ज रखा हुआ है। मैं कैमरा चार्ज नहीं रखता ज़्यादा टाइम, और अब चार्ज है तो शायद उससे आगे करोल बाग भी जाना पड़ सकता है। तो जो भी होगा जाते जाते आपको पता लगता जाएगा। पूरी वीडियो पे बने रहना, एंजॉय करना व्लॉग को। बाकी चलते हैं एंड देन मिलवाते हैं देव भैया से भी, और अपना व्लॉग अच्छे से बनाएंगे। और आप पूरी वीडियो देख के जाना, ऐसे मत करना, ड्यूरेशन मेरे को ख़राब नहीं करनी, बढ़िया व्लॉग सब देख के जाना। हाँ जी गाइस, तो अभी मैं पता क्या रहा, मेरे को भाई को छोड़ना सेक्टर 18, तो जा रहा वापस गुड़गांव। तो 4-5 दिन तो यही था, तो उसका कल क्लास वगैरह है तो इसलिए वो जा रहा है। एंड उसके बाद हम करेंगे NSP मीटिंग पॉइंट, जहाँ पर पेट्रोल पंप का मीटिंग पॉइंट होता है। ये पहले ही हार मान गया, निकाल सकता था, मुझे बत्ती देखी ऑरेंज हो गई तो इसे रुक गया, हार मान गया। ओके बाय, ध्यान से जाना, टेक केयर। ओके डार्लिंग, चल ठीक है, पहुँच के फ़ोन कर दी, मैसेज कर दी, कुछ भी कर दी। तो छोड़ दिया इन्हें भाई को। अपने को जाना सीधा, आई थिंक, हाँ सीधा ही जाऊँगा। वो चार्ज लगाने की हिम्मत ही नहीं थी, ये भी नहीं चार्ज किया मैंने। अचानक से प्लान बनाया ये 11-12 बजे। मैंने कहा चलते हैं, पापा से पूछा वगैरह, कोई काम नहीं है तो जाया। फिर मैं जा रहा हूँ, पहले कश्मीरी गेट जाना था, तो कश्मीरी गेट का कैंसिल हो गया। फिर यहाँ NSP, फिर उसके शायद करोल बाग जाऊँगा। ठीक है, करोल बाग बहुत टाइम से नहीं गया, तो मैं सोचा करोल बाग भी जा आए यार, फटाफट पहुँचते हैं यार। फिर देव भैया से मिलाते हैं, आपको काफ़ी 2-3 महीने से मिला भी नहीं मेरे को लगता है। वो संडे राइड मूर्थल वाली हुई थी, उसके बाद तो मैं मिला ही नहीं, अब जाके मिलूँगा। भाई इतना टाइम हो गया यार, देखो। चलो ठीक है, उनके पास ही डायरेक्ट मिलते हैं। तो भाई तो भैया तो वहाँ पहुँच चुके हैं, और मैं हो गया लेट आज। भाई को छोड़ना था ना थोड़ा सा, इसलिए। और 2 बज गए यार। You home with me, I don't get what you're saying. All of these games you're playing, can't bother reading your message. No, I'm not here for your show, wasn't asking. But I've been quitting what you're taking. I've been sipping cause I'm making no regrets, I'm not insistent. Just gonna be what you were, I'm not missing you, yeah. I'm fucking down with all this shit you told me. क्या हाल है भैया जी? हाल है, इतनी देर से वेट करवा रहा है। अरे यार भाई को छोड़ना था इसलिए लेट हो गया। तो अभी क्या प्लान है, मैप लगा लिया यहाँ से, आपको दिखा रहा है 6.7 किलोमीटर। हाँ यू टच। Just a grand that I met you, damn you hold me down. All my fortune's just been wasted, all gone. Oh, you made और भाई इंस्टाग्राम पे जाके फॉलो कर सकते हो यार आप। me feel alone. You thought there's a cure, I went and let you be. Now I know for sure I don't wanna take you home with me. कितने बने हैं? 20 रुपए दोनों के? 10 ही तो होंगे। और जी यहाँ देखो, क्रोमा से इनको जो मॉडल चाहिए था वो मिला ही नहीं। अरे पंडित जी पराठा खाने चुपचाप पराठा के साथ चाय, और फिर जाएंगे घर की ओर। ठीक है चलो जी गाइस, अब चलो फटाफट। ओए इसका वो कहाँ गया? अब देखा, घूम गया ये वाला। चल हैप्पी बर्थडे हो गया, ये तो उड़ गया वो हवा से। और क्या, वाइब्रेशन से निकल गया और हवा से उड़ गया होगा। क्या ही कर सकते हैं हम अब। I don't wanna take you home.
चलाए जा रहे हैं बताओ। फोन चला रहा है। भाई साहब मज़ा आ गया कतई। हालांकि मैंने वीडियो में कुछ दिखाया ना हो, लेकिन मैंने जो चलाई मेरे को मज़ा बहुत आया। ओए होए, तू मेरे से आगे था, तू पीछे कैसे रह गया? मैं बीच में अड़ गया था। हैं? बीच में अड़ा हुआ। ओ भाई साहब, इतना अच्छा लीन मारा मैंने अभी, सब काम खराब हो गया। अरे यार मूड खराब हो गया, मेरे को लगा रिकॉर्ड ही हो गया। ओ भाई साहब, आवाज़ कितनी प्यारी आई थी। ये रिकॉर्ड हुआ है ना। आवाज़ देखी थी। ओह दिल खुश हो गया। ये क्या कह रहे हैं ना, मेरे को आवाज़ नहीं आती। साइड कान में ईयरफोन लगा होता है और दूसरी साइड होता है कि आवाज़ ज़्यादा आ रही होती है, तो समझ नहीं आता हेलमेट के अंदर भी। मज़ा आ गया भाई, इतनी प्यारी आवाज़ निकली ना। प्योर एग्जॉस्ट जिसे कहते हैं भाई साहब, पूरा गरम फुल कैसे स्पाइस में निकलती है ना, वैसे आवाज़ निकली थी। क्या गया? ये भैया हर बार मेरे को थंबनेल दे देते हैं, कुछ भी कहो। कोई बाइक क्लीन कर देंगे और कभी पता नहीं कटिंग मारेंगे और कभी फ़ोन छीन लेंगे, फ़ोन रख दे, तेज चला रहा है, पता नहीं क्या क्या होता रहता है। Come with me. फाइनल यहाँ से अब फ्री हुए 4:45 हो गए और अब जाके मैं निकले हम। विपिन भाई भी आ गए थे बाय द वे, तो दोनों से इतने टाइम बाद मिल रहे हैं। दोनों ने, हम तीनों ने इकट्ठी राइड की थी। नियोन मैन भैया भी थे और हर्ष भैया भी थे, तो और भी बंदे थे आई थिंक, मेरे को याद नहीं है। आ गया 1 सेकंड रुको। तो ये विपिन भाई, ये भैया पीछे से जाएंगे जहाँ से हम पुल से आ रहे थे, और ये भैया अपने साथ चलेंगे विपिन भाई, लेफ्ट हो जाएंगे आगे से, हम राइट हो जाएंगे। ओहो जोशीले, तो इनको राइट जाना, लेफ्ट जाना है इसे। ठीक है जी, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। ये तो मुड़ गए, बाकी ठीक है, हमको सीधा जाके राइट होना है। मुझे लगा आगे से लेफ्ट होंगे, पर यहीं से लेफ्ट हो गए। ओके ठीक है गाइस, तो चलते फटाफट घर यार, थोड़ी देर रेस्ट करते हैं, जाना भी है और करते हैं वीडियो क्लोज। तो कैसी लगी वीडियो कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बता देना गाइस, और मिलते हैं किसी ऐसी अगली वीडियो में। टिल देन टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।